पुलिस ने अवैध कफ सिरप के साथ भाजपा नेता सुमन बर्मन को गिरफ्तार किया है। बताया गया है कि गुरुवार देर रात को बंगाल बिहार सीमा अंतर्गत चक्करमारी इलाके से पुलिस ने भाजपा नेता सुमन बर्मन को हिरासत में लिया। इसके बाद तलाशी के दौरान उनके पास से 25 बोतल अवैध कफ सिरप बरामद किया गया, जिसके बाद सुमन बर्मन को गिरफ्तार कर लिया गया। आपको बता दें कि सुमन बर्मन सिलीगुड़ी महकुमा परिषद चुनाव में भाजपा की तरफ से खड़े हुए थे। फिलहाल आज आरोपी को सिलीगुड़ी महकुमा अदालत में पेश किया गया। पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है। अमेजिंग, एक्साइटिंग, सरप्राइजिंग ऑफर्स और हेवी डिस्काउंट्स के लिए विजिट करें कुर्तीज 199 प्लैनेट मॉल सिलीगुड़ी।